ये है हमारे उत्तराखंड का दूरस्थ गांव। ये पड़ेगा आपको उत्तराखंड चमोली डिस्ट्रिक्ट के गैरसैंण ब्लॉक में। ये रामगंगा नदी और ये दागड़चट्टी गांव और ये सड़क जा रही है सिवनी। और ये प्रकृति का विहंगम दृश्य ये जो आप देख रहे हैं, ये चीड़ के पेड़ हैं। ये सड़क जाएगी ऊपर सिवनी गांव। ये रामगंगा नदी है।